क्या तुम मेरी बाल परी मम्मा हो? हाँ बेटा, मैं ही तुम्हारी बाल परी मम्मा हूँ। मम्मा मम्मा, मैं आपके लिए रंगों का ऊर्जा लेकर आई हूँ। अरे वाह, मुझे मेरा रंग मिल गया। क्या तुम मेरी अनन्या मम्मा हो? हाँ बेटा, मैं ही तुम्हारी अनन्या मम्मा हूँ। मम्मा मम्मा, मैं भी आपके लिए रंगों का ऊर्जा लेकर आई हूँ। क्या तुम मेरी मस्ती परी मम्मा हो? हाँ बेटा, मैं ही तुम्हारी मस्ती परी मम्मा हूँ। अरे ये क्या, मुझे मेरा रंग क्यों नहीं मिला? मम्मा, इन लोगों ने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इसलिए आपको रंग नहीं मिला। दोस्तों प्लीज मेरी मम्मा का रंग वापस करवा दीजिए। आप लोग प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेरी मम्मा का रंग उन्हें मिल सके।